लोगों का स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में। तो आज हमारे पास आ चुके हैं 4440 का एक मशीन है, ऑडियो एम्पलीफायर। तो देखिए इसमें आईसी ख़राब है, तो मैंने आईसी को इसमें से निकाल दिया है। देखिए आईसी को मैंने इसमें से निकाल दिया है और चलिए इसमें नया आईसी को लगाते हैं। और देखिए गाइस, हमारे पास 14 पिन का 4440 आईसी है। देखिए चलिए हम लोग इसको लगाते हैं। सबसे पहले हम लोगों को इस तरह लगाना है, देखकर देखिए इस तरह इस साइड इस प्लेट को, जो ये प्लेट है इसको बाहर की साइड में इस तरह लगाना है। देखिए चलिए अभी आप लोगों को देखिए बैठ चुका है। हम लोगों को रंगा ले लेना है और शोल्डर को थोड़े थोड़े से इस तरह आराम से लगा लेना है। देखिए आराम से इस तरह लगाना है। और देखिएगा आज हम लोगों का पूरा प्रिंटर अच्छी तरह से जॉइंट हो चुका है। तो चलिए हम लोग इसका टेस्टिंग करते हैं। अब मैंने प्लग को लगा दिया है इसमें, और देखिए गाइस कितनी अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। तो वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।